الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم كذبة أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. آيات 62 ہے انشاءاللہ. اتنی آواز اگر ٹھیک ہے تو مجھے بتا, ٹھیک نہ ہو تو بتا دیجیے گا, ٹھیک ہے تو آپ تک انشاءاللہ آواز پہنچ رہی ہے. آیت 62 ہے اور ارشاد باری تعالیٰ ہے یجعلون للہ ما یکرہون. ہم نے جو گزشتہ آیتیں پڑھی ہیں اس میں وہ خدا کے لیے بیٹیاں قرار دیتے تھے, تو یہاں ارشاد ہو رہا ہے کہ یہ خدا کے لیے وہ چیز قرار دیتے ہیں جو خود اپنے لیے پسند نہیں کرتے ہیں, اپنے لیے جس چیز سے کراہت ہے وہی بیٹیاں. بیٹیاں وہ زندہ درگور کرتے تھے, بیٹیاں پیدا ہونے پر ان کے چہرے سیاہ ہو جایا کرتے تھے, ان بیٹیوں کو وہ اللہ کے لیے قرار دیتے ہیں. وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمْ الْكَذِبَ اور ان کی زبانیں جھوٹ کہتی ہیں. جھوٹ کیا ہے؟ ان لہم الحسن کہ بھلائی ان کے لیے ہے. ان کی زبانیں یہ جھوٹ بولتی ہیں کہ بھلائی ان کے لیے بھلائی ہے. لا جرم ان لہم النار اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے لیے یقیناً جہنم کی آگ ہے. وہ انہم مفرطون اور یہ لوگ سب سے پہلے اس جہنم میں پہنچائے جائیں گے. یہاں پر جیسے ہم نے عرض کیا کہ یجعلون للہ ما یکرہون, یہ وہ بیٹیاں جو اپنے لیے ناپسند کرتے تھے اسے خدا کے لیے قرار دیتے تھے, اپنے لیے بیٹے قرار دیتے تھے, خدا کے لیے بیٹیاں قرار دیتے تھے, اور یہ بیٹا قرار دینا, بیٹی قرار دینا دونوں جسارت ہے خدا کے سامنے, خدا کے حضور میں, اور شرک ہے, اس شرک کے مرتکب ہوتے تھے. ان کی اپنی مینٹلٹی کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ ان کی سطحی ذہنی سطح کو دیکھیں, جس چیز کو اپنے لیے ننگ و عار سمجھتے ہیں اس چیز کو خدا کے ساتھ قرار دے رہے ہیں, خدا کے لیے قرار دے رہے ہیں, اور پھر یہ جھوٹ بھی زبان پر لاتے ہیں. ان لہم الحسنا, جھوٹ یہ کہ اگر نساد ماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچے ہوئے, ایک تو ان کی تکذیب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کوئی آخرت نہیں ہے, کوئی جہنم نہیں ہے, کوئی جنت نہیں ہے, اور اگر ہوئے تو پھر جنت ہمارے لیے ہے, اس دنیا میں بھی ہم ویل آف ہیں اور یہاں بھی ساری نعمتیں ہمیں حاصل ہیں اور جنت بھی ہمارے لیے ہی ہے. یہ جھوٹ بھی یہ لوگ بولا کرتے تھے. قرآن صاف کہہ رہا ہے کہ یہ جو یہ کہہ رہے ہیں یہ جھوٹ ہے. یا یہ ہو سکتا ہے کہ یہاں یہ ان یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکذیب کی صورت میں ہم پر عذاب آنا چاہیے تھا, لیکن ہم پر عذاب نہیں آیا, ہم اپنے معبودوں کی وجہ سے, ان بتوں کی وجہ سے ہم خوشحال ہیں, بھلائی ہمارے حصے میں آئی ہے اور مصیبتیں مسلمانوں کے حصے میں آئی ہے. اس کا وہ ادراک یعنی اس کا وہ پروپاگنڈا کرتے تھے اور اس بات کا پرچار کرتے تھے, جو کہ آج کل بھی مشرکین اس بات کو کہتے ہیں کہ ہم بھلائی ہمارے لیے ہے, اور وہ بھلائی کو دنیا میں منحصر جانتے ہیں اور اسے صرف اپنا حق جانتے ہیں اور پھر باقی مسلمانوں پر ظلم کرتے ہیں. اور آج کل جو ظلم ہو رہا ہے فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے, اور ہم نے کل فلسطین کا ذکر کیا, لیکن جو ظلم کابل میں ہوا تھا وہ اس کا ہم نے ذکر نہیں کیا, اس کا ہمیں بہت احساس ہے, یعنی کہ احساس ندامت ہے کہ ہم نے کل کیوں اس کو ذکر نہیں کیا کہ جو ظلم ہوا ہے, اور وہ ظلم اسی نام کی وجہ سے ہوا ہے, سید الشہداء کے نام کی وجہ سے ہوا ہے, اور اس ایمان کے اس تعلق کی وجہ سے ہوا ہے جو اہل بیت سے ان بچیوں کا تھا. میرا نہیں خیال کہ بچیوں کے اوپر اس قسم کی دہشت گردی اور اس طرح کا صرف بچیوں کو ٹارگٹ شاید دنیا میں پہلے کبھی کیا گیا ہو, لیکن عالمی ضمیر خاموش ہے اور اس پر کوئی میڈیا, کوئی افسوس, کوئی گفتگو کرنے والا, کوئی ایسے لوگ جو پھول لے کے, چراغ لے کے, شمع لے کر یہ جو نکلتے ہیں ایک بندے دو آدمی کے مرنے پر, اتنے بڑے حادثے پر کوئی بھی اس پر آگے نہیں آ رہا. ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم آگے آئیں. لا جرم ان لہم النار,
वो जो कह रहे थे कि ये भलाई हमारे लिए है, उनका दावा ये था कि अन्ना लहुमुल हुस्ना, वो ये कह रहे थे कि उन खुदा उनकी तरफ से निस्बत दे कर कि उनकी जबानें झूठ भी बोलती हैं और वो झूठ ये है कि अच्छाई उनके लिए है, नहीं लाजरम यानी यकीनन अन्ना लहुमुल नार, उनके लिए जहन्नम है और जहन्नम में ये सबसे पहले पहुंचाए जाएंगे और जहन्नम में ले जाने वाले इन्हें खूब जानते होंगे, न फकत भलाई इनके नसीब में नहीं है बल्कि इनके नसीब में जहन्नम है और जहन्नम जाने वालों में ये हरावल दस्ता होंगे। नेक्स्ट आयत है तल्लाही, अल्लाह फिर अपनी कसम खा रहा है, लकद अरसलना इला उममिन من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. الله کی قسم لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك, ہم نے آپ سے پہلے بھی امتوں میں رسول بھیجے, لقد أرسلنا ہم نے بھیجا إلى أمم امتوں کی طرف, من قبلك آپ سے پہلے, فزین لهم الشیطان اعمالهم, پھر شیطان نے ان کے اعمال کو انہیں آراستہ کر کے دکھائے, زین آراستہ کیا لهم ان کے لیے, الشیطان شیطان نے اعمالهم ان کے اعمال کو ان کے برے کرتوتوں کو شیطان نے مزین کر کے آراستہ کر کے ڈیکوریٹ کر کے ان کو دکھائے, فَهُوَ وَلِيُّهُمْ, اور یہ شیطان جو ہے ان لوگوں کا سرپرست ہے, آج بھی ان لوگوں کا سرپرست ہے, وَلِيُّهُمُ الْيَوْمْ, آج بھی ان کا سرپرست شیطان ہے, وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اب یہاں پر بات یہ ہو رہی ہے کہ ایک تو رسول آئے ہیں, خدا نے اپنی ذات کی اور اپنے اسم جلالہ کی قسم کھائی ہے کہ آپ سے پہلے بھی ہم نے ان امتوں پر رسول بھیجا ہے اور ان امتوں کا جو حال ہوا ہے وہی حال ہمارا بھی ہے, ہماری امت میں بھی وہی تابع النعل بالنعل, بالکل احادیث میں کہ بالکل جو کچھ وہاں ہوا ہے وہ کچھ یہاں بھی ہونا ہے. تو یہ جتنی کہانیاں اور قصص ہمیں سنائی جاتی ہیں, داستانیں باقی امم کی, باقی امتوں کی, گزشتہ قوموں کی, وہ اس لیے سنائی جاتی ہیں, وہ اس لیے بتائی جاتی ہیں تاکہ اس میں سے ہم عبرت حاصل کریں. اس سے پہلے والوں کو بھی شیطان نے بہکایا, آج کے لوگوں کو بھی شیطان بہکا رہا ہے, فزین لہم الشیطان اعمال لہم, اور بہکاتا کس طرح شیطان, دھوکا کس طرح دیتا ہے, ان کے برے اعمال کو ڈیکوریٹ کر کے بہت خوبصورت کر کے پیش کرتا ہے. وہ یہ نہیں کہتے ہم برا کام کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم اچھا کام کر رہے ہیں اور اچھے کے نام پر وہ برا کام کرتے ہیں. فہوا ولی یہم الیوم, اور شیطان ان کا ولی ہے, دوست ہے, سرپرست ہے. اور بعض نے یہاں ولی کو بمعنی یہ ناصر لیا ہے کہ شیطان ان کا آج بھی ناصر ہے, لیکن شیطان ناصر نہیں ہوتا ہے, شیطان گمراہ کرتا ہے, کسی کی نصرت شیطان سے نہیں ہو سکتی ہے. اور آج بھی جو ہم لوگ شیاطین سے نصرت کی توقع رکھتے ہیں, یہ ہماری خام خیالی ہے اور یہ بات ممکن نہیں ہے کہ شیطان کسی کی نصرت کرے. شیطان گمراہ کرتا ہے, راستہ آپ کو خراب کرتا ہے, آپ کو جہنم کی طرف دعوت دیتا ہے, لے کے نہیں جا سکتا ہے, آپ کو دعوت دیتا ہے, لے کے پھر جہنم کے کارندے جائیں گے جب آپ شیطان کی باتوں میں آئیں گے. اور ارشاد ہے آگے, وما انزلنا علیک الکتاب الا لتبین لهم الذی اختلفوا فیہ وہدا ورحمۃ لقوم یؤمنون. وما انزلنا علیک الکتاب, اور ہم نے نازل نہیں کیا آپ پر کوئی بھی کتاب, الا لتبین لهم, الا اس لیے, یعنی ہم نے صرف اس لیے آپ پر کتاب کو نازل کیا ہے تاکہ آپ وہ باتیں ان کے لیے واضح طور پر بیان کر دیں. الا لتبین لهم, ان کے لیے یہ باتیں واضح طور پہ بیان کر دیں, تبیین کر دیں, الذی اختلفوا فی, جس میں یہ لوگ اختلاف کر رہے ہیں. اور یہ جو ہم نے قرآن نازل کیا ہے, ایک اس کا غرض یہ ہے
कि इसको बयान बनाकर तबियान बनाकर नाजिल किया है। ये लोग इख्तलाफ करते हैं, उस इख्तलाफ को खत्म करने के लिए वहुदा व रहमतन लिकौमी युमिनून, और जो मोमिनीन हैं अहले ईमान हैं उनके लिए हिदायत और उनके लिए इसमें रहमत है। ये और अम्र वाक़े तक कौन बयान कर सकता है? वो जात जो उस वाक़े से माफूक हो, वाक़े को जानती हो, देखती हो, हक और बातिल को जुदा कर सकती हो, वो खुला बयान कर सकता है। और उस जात ने यानी खुदा ने ये बयान किया है हमारे लिए भी और तमाम अक़वाम के लिए भी, लेकिन हमारे लिए क्योंकि हम इंशाअल्लाह मोमिनीन में से हैं, अहले ईमान हैं, इसलिए कुरान हमारे लिए रहमत भी है और हिदायत भी है। खुदाया हमारे ऊपर कुरान की रहमतों का नुज़ूल फरमा। हम नहीं जानते आज आखिरी रात है रमज़ान की या कल आखिरी रात है, जो भी है आज की आखिरी रात हो तो आज की रात में ही हमें हमारी मग़फ़िरत फरमा, व इल्ला ये रमज़ान ख़त्म न हो। और ऐसा ना हो, खुदा ना करे कि हम उन लोगों में से ना हो जिन पर खुदा ने अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाया है, अपनी मग़फ़िरत का नुज़ूल फरमाया है। खुदाया अपनी रहमत अपनी मग़फ़िरत का नुज़ूल हम सब पर फरमा। इस मुहर्रम इस रमज़ान के जाने से पहले हमारे तमाम गुनाहों को बख्श दे, हमें अहले नार में करार ना दे, हमें आतिश जहन्नम से नजात दिला। والله انزل من السماء ماء فاحيا به الارض بعد موتها, اور اللہ نے آسمان سے پانی برسایا, والله اللہ نے انزل نازل کیا برسایا, من السماء آسمان سے ماء ان پانی, فاحيا به پھر زندہ کیا اس پانی کے ذریعے الارض زمین کو, بعد موتها اس کی موت کے بعد, وان في ذلك ان في ذلك لَآيَةً لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ. इसमें यानी मौत के बाद हयात में, जमीन के मरने के बाद जिंदा होने में, पानी के जरिए, उस पानी के जरिए जो खुदा ने आसमान से नाजिल किया है, आयात है, निशानी है, किसके लिए? उस कौम के लिए जो सुनने वाले हैं, जो इन आयात को देखने वाले हैं। यहाँ पर जो अंजल वल्लाहु अंजल मिन समाई माअन, खुदा ने जो आसमान से पानी नाजिल किया है, इसमें खुद एक निशानी है और बहुत बड़ी निशानी है वहदत खुदा की और कुदरत खुदा की, और किस तरह खुदा इस निज़ाम को, ये पानी के इस निज़ाम को, इस पूरे साइकिल को किस तरह खुदा ने तरतीब दिया है, किस तरह ये पानी बादलों में जाता है और हरकत करता है, और पानी का ये अजीम जखीरा समंदरों से उठ के आप तक पहुंचता है, फिर पहाड़ों पे जाता है, फिर मैदानों पे जाता है, ये गुज़श्ता आयात में हम इनको बयान कर चुके हैं। उसके बाद अभी इस तमाम सिस्टम की तरफ तवज्जो नहीं दिला रहा खुदा। खुदा इन तमाम चीज़ों में, जिस तरह आप मखसूसन कभी जो चीज़ देखते हैं तो कैमरा कभी एक जगह फोकस होता है, कभी पहाड़ों को दिखाता है, कभी आसमानों को दिखाता है, कभी दरियाओं को और नदियों को दिखाता है। अभी उन तमाम को दिखाने के बाद, मुख्तलिफ आयात में उन सब के शॉर्ट्स आपको दिखाने के बाद, अब क्या दिखाने के, ये पानी आने के बाद ये जमीन जो बंजर हो गई थी कई साल की खुशहाली की वजह से, फट गई थी और इसमें हयात का कोई आसार नमूदार होना महाल लगता था, अचानक पानी के आते साथ ही उसमें दोबारा जिंदगी दौड़ पड़ती है, और जिंदगी के आने के साथ ही वहां पर फिर पौधे और जो हशरात और नबातात और रौनकें द्वारा बहाल हो जाती हैं। फाहिया बिहिल अर्ज, और इस दो तीन उसके बाद जमीन को मौत के बाद जिंदगी मिलती है। तुम्हारा ये सवाल है मुश्रिकीन का, आजकल हमारा अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है, और मुसलमान इंसानों के लिए भी ये बात पहले की तरह ज्यादा मुश्किल नहीं है कि मौत के बाद दोबारा कैसे जिंदगी की दी जाएगी, ये कैसे मुमकिन है, ये मुश्किल अब तकरीबन हल हो गई है, नहीं हुई है। अगर आप गाफिल हो जाते हैं तो मौत के बाद जिंदगी का मंजर आप देख लें, जब बारिश होती है जमीन मुर्दा होने के बाद, खजा के बाद दरख्त जिंदा होते हैं, जमीन जिंदा होती है, इन नफी जालिका लाया, इसमें निशानियां हैं अगर कोई इन निशानियों से इबरत लेने वाला हो। अब देखिए ये अब सीन चेंज हो रहा है, जमीन जिंदा हो गई है और जमीन ने फल दे दिया है, जमीन ने चारा दे दिया, घास दे दिया, उस घास से
मवेशियों ने अपना चारा लिया, मवेशियों ने उससे चरने के बाद आपको उससे बाद फिर एक बहुत बड़ा निजाम है, वो पूरा निजाम और साइकिल चलने के बाद एक और प्रोडक्ट जहां आ रही है उसकी तरफ तवज्जो दिलाई जा रही है। وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, तुम्हारे लिए मवेशियों में यकीनन एक सबक है। वो क्या है? نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِمْ فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنَ فَرْسٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ। اللہ اکبر, اگر ساتھ ساتھ رہیں और तसव्वुर करें कि खुदा की तमाम नेमतों में से जिस भी नेमत पर आप फोकस करें वो आपको इंतहाई अजीम नेमत नजर आती है, आपको लगता है वाओ ये तो सबसे बड़ा मौजजा यही है, ये इतना अजीम मौजजा और मैं इसको इस्तेमाल भी करता रहा इस नेमत को, लेकिन मैं गाफिल था इस नेमत से, मैं इस दोबारा जिंदा होने को देखता रहा लेकिन मैंने कभी अपने आप को रिलेट नहीं किया कि तो मैंने भी सबसे बड़ा मौजजा यही है, इतना अजीम दोबारा जिंदा करना है जो इस जमीन को मुर्दा होने के बाद जिंदा कर रहा है, मैं क्योंकि रिलेट नहीं कर रहा, कुरान मुझे इस कायनात के साथ रिलेट कर रहा है, नेचर के साथ रिलेट कर रहा है और उससे मुझे सबक दे रहा है। इन लकुम फिल अनामी लाइबरा, तुम्हारे लिए मवेशियों में चौपाओं में क्या है? इबरत है। अभी मैं जहां आया हुआ हूँ अभी इस्लामाबाद थोड़ा सा बाहर हूँ, यहाँ भैंसे हैं और उसी भैंसों की बात है यहाँ पर। नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनी ही, हम उनके शिकम में मौजूद चीज से, दूध की बात है, नुस्खे को मिम्मा कहा, दूध का नाम नहीं लिया, हम उस चीज से तुम्हें सैराब करते हैं उस खालिस दूध से, वो चीज जो है वो मिम्मा फी बुतूनी उसके शिकम में होता है, वो भी कहाँ होता है? मिन बैन फरसिन, गोबर और दम, गोबर और दम के यानी खून के दरमियान से, लबनन खालिसा, खालिस दूध जो कि साइगन लिशारबीन, पीने वालों के लिए खुशगवार है, जायका भी बहुत अच्छा है, एनर्जी भी उसमें बहुत ज्यादा है, गजाइत भी उसमें बहुत ज्यादा है और ताहिर भी वो बहुत ज्यादा है, पाक और पाकीजा और खुशनुमा और खुश रंग है, लेकिन आता कहाँ से है? उसके एक तरफ फर्श है यानी गोबर है, दूसरी तरफ खून है जो कि दोनों नजिस हैं, दोनों पलीद हैं, या उसको आप जो भी वो कहें, कोई खुशगवार चीज नहीं है, उसमें से जो चीज निकलती है वो दूध है। अब दूध के आप आजकल तो बहुत वो है, मैंने भी सर्च किया, आप भी सर्च करें, इसके फजाइल और चीजें जिसको आप यहाँ रिलेट कर सकते हैं बहुत ज्यादा है, लेकिन मैं अभी आपका वक्त नहीं लूंगा क्योंकि इस चीजों को अगर आप भी पढ़ने बैठे तो आप मुझसे बेहतर पढ़ सकते हैं, तो उन बातों को मैं यहाँ बयान नहीं करूंगा, लेकिन अगर आप इस आयत के कॉन्टेक्स्ट में दूध और दूध की फिर इस बात को कि वो खून और गोबर के दरमियान में से किस तरह ये पाकीजा गजा निकल के आती है और ये कौन है जिसने सारा डिजाइन किया है और आप तक पहुंचती है और आपको ये गजाइत देती है और ये आपके लिए खुशगवार भी है, जब भी आइंदा दूध पिए खुदा का शुक्र करें, खुदा का की हम बजा लाएं, खुदा के लिए सजदा करें जिसने ये नेमत दी है। और सिर्फ ये एक नेमत नहीं है, अब यहाँ से कैमरा जा रहा है दरख्तों के ऊपर, हम नीचे थे अभी, पानी आया, पानी ने आके जमीनों को जिंदा किया, जमीन से चारा निकला, चारे से दूध बना और आपने दूध नोश किया, नोश जान, उसके बाद अब दरख्तों ने जब इस पानी से जान पकड़ी है तो मिन समरात नखील वल अनाब, फिर आपको दो फलों की तरफ लेके जा रहे हैं, आजकल खजूरें आपने ज्यादा खाई हैं माह मुबारक रमजान में, तो और आप मिन समरात इन उन फलों में से जो कि नखील खजूर वल अनाब अंगूर, अंगूर और नखील खजूर के समरात फलों में से, तत्तखिज़ून मिन्हु सकरा, तुम उसमें से नशा बना लेते हो, नशे की चीजें बना लेते हो। ये देखिए अब इंसान के काम देखें, आप खुदा के नेमत के सामने कुफरान करता है कि ये इतनी खूबसूरत नेमत थी खुदा की, आपको खजूर दिए और आपको अंगूर दिए, आपने इंसान ने इसे क्या किया, इसमें से नशावर चीजें बना ली, इसमें से शराब बना लिया। वरिज़्क़न हसना, ये इंसान ने उसमें से शराब बनाया, खुदा ने इनमें से क्या दिया, रिज़्क हसन दिया है। अल्लाह अकबर, खुदा तुम्हें रिज़्क हसन दे रहा है,
तुम उसको नजिस शराब बना रहे हो। इन आयतन लिकौमिन याकिलून, अक्ल से काम लेने वालों को इसमें भी निशानी है। अच्छा, अब बाज साहब ने लिखा है, मसल तफसीर रूहुल मानी में उन्होंने लिखा है कि ये आयत जो है ये उस वक्त नाजिल हुई है जब वो था मक्का में शराब पीना हलाल था, उस वक्त नाजिल हुई, यानी जस्टिफाई कर रहे हैं कि हम जो उसमें से शराब बनाते हैं तो वो भी ठीक था, इसलिए कि मक्का में वो उनके अपने वकोल ने को बद सब शराब पीते थे, मुसलमान काफिर सारे सब के सब शराबी थे, तो इसलिए उस वक्त ये आयत नाजिल हुई है और इसको मना नहीं किया गया है। और मदीने में आकर फिर शराब हराम हुई है, मक्की जिंदगी में सब शराबी थे, जबकि ये बात गलत है। शराब हराम जो है वो मक्के में ही हुई है अव्वलन, सानियन जो नेक लोग थे वो उस वक्त भी शराब नहीं पीते थे। शराब तमाम अदियान में हराम रही है, मुशरिकीन शराब पीते थे, जो शिर्क नहीं करते थे वो शराब भी नहीं पीते थे। बनी हाशिम में से रिसाल का पाक गराना इस रिस से भी पाक था। और उसके बाद फिर वो कहते हैं कि ये दर हकीकत ये जो है ना ये नबीस के माना में है, और नबीस जो है वो हलाल है, और फिर बहुत से जो वो जिन नेक बद का जिक्र उन्होंने किया है कि वो बहुत से लोग आखिरी उम्र तक नबीस पीते रहे, वो बहुत से बद को नेक करने के लिए ये सब तौजीहात कर रहे हैं। इस तौजीहात की कोई जरूरत नहीं है, और सीधी सी बात है कि इसको मुकाबले में लाया गया है। अगर आप आयत को देखें तो इस تتخذون منه سكرا, ये लोग उसमें से शराब बनाते हैं, ورزقا حسنا, एक रिस्क हसन है और एक शराब है, पर शराब रिस्क हसन नहीं है, शराब नजिस है, हराम है, इनको मुकाबले में लाया गया है। बस इस सकर को नबीस कहना, फलान कहना, तौजी करना और फिर इसको हलाल करना, ये सब फिर बद लोगों को, शराबियों को सालेह और पाक बनाने के चक्कर हैं कि बंदा ईमानदार है। ठीक, अच्छा जी। वअوحा ربك الى النحل, और आपके रब ने शहद की मक्खी पर वही की, ان اتخذي من الجبال بيوتا, के पहाड़ों में अपना घर बनाओ, ومن الشجر, और درختوں میں بناؤ, ومما يعرشون, और जहां ये लोग इमारतें बनाते हैं उनमें भी अपने घर बनाओ, ثم كلي من كل الثمرات, उसके बाद इन तमाम किस्म के फलों का, हर किस्म के फल का जूस, फल चूस ले, उसका जो जूस कहें या आप जो भी उसका रस कहें, सो मकुली मिनकुल समरात, फिर खाओ, खाओ उसका खाना तो चूसना है, फिर खाओ मिनकुल समरात, हर फलों में से, फसलुकी सुबुल सुबुला रब की जुलला, और अपने रब की तस्खीर करदा राहों पर चलती जा। वही की है शहद की मक्खी को कि अपना घर बनाओ पहाड़ों में, दरख्तों में या इमारतों में, और उसके बाद जाकर समारात फलों का रस चूस लो, और उस रास्ते पर चलो जिस रास्ते को खुदा ने तुम्हारे लिए तस्खीर किया, यानी जो प्लान खुदा ने तुम्हें दिया है उस पर अमल करो। يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء, उसके बाद इन मक्खियों के शिकम से, पेट से मुख्तलिफ रंगों का मशरूब निकलता है, जो शहद है वही मुख्तलिफ कलर के शहद होते हैं, आजकल तो मार्केट में एक साथ पड़े होते हैं आपके स्टोर्स में, तो आपको पता चल जाता है अच्छा शहद के कितने रंग है, और कुछ रंग तो तबीयी तौर पर निकलते हैं, कुछ ही मार्केट वाले खुद ही रंग डाल के आपको जज करने के लिए उसमें डाल देते हैं। फी ही शिफा उन लिन्नास, शहद में लोगों के लिए शिफा है, व इन नफीजालिक लआयतन लिकौमी यतफक्करून, देखिए तमाम आयात जो है ना, ये तमाम चीजें आपको खुदा अपनी तरफ ले जाने के लिए, ये अल्लाह की निशानी है, इसमें निशानी है कौम के लिए, इसमें सोचने वालों के लिए निशानी है, इसमें सुनने वालों के लिए निशानी है, इसमें तअक्कुल वालों के लिए निशानी है,
खुदाया हमें मुतफक्किरीन में से, फिक्र करने वालों में से, तफक्कुर करने वालों में से, ताअक्कुल करने वालों में से, सुनने वालों में से, इबरत लेने वालों में से करार दे। हमें इन आयात इलाही से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमा, हमारी आंखों को इन आयात के नूर से मालामाल फरमा, इन आयात से सबक लेने की हमें तौफीक इनायत फरमा। ये इंतहाई अहम आयत है और इस आयत में मुफस्सल एक बहस और भी है, वो इस वही के ज़ेल में है कि यहाँ पर इरशाद फरमाया खुदा ने कि हमने शहद की मक्खी की तरफ वही की है। जो शहद की मक्खी की तरफ वही है, उस वही को अगर हम समझें तो तमाम जो मौजूदात हैं बिलअमूम, तमाम जिंदा मौजूदात, उसमें से इंसान अपने अक्ल और शऊर के मावरा, एक चीज वो अपने अक्ल शऊर और हवास से देखता है, सबसे पहले तो वो हवास से देखता है, उसके बाद उसका अक्ल और शऊर है, इसके मावरा एक उसका और भी वो है, उसका फहम है, वो चीजों को समझता है, वो चीजों को लेता है, और उसे हम जमीर भी कहते हैं, इल्हाम भी कहते हैं, विजदान भी कहते हैं, इल्का भी कहते हैं, फरासत भी कहते हैं, गरीजा भी कहते हैं, इशराक भी कहते हैं, मुख्तलिफ नाम है। इन तमाम का ये है कि हमारे अक्ल और हवास के दायरे से हट कर हमें पता चल जाता है, कभी हमें खतरे का पता चल जाता है, कभी हमें खुशी का पता चलता है, कभी गम का पता चलता है कि ऐसा कुछ हमारे साथ होने वाला है या हमें मिलने वाला है या हमसे जाने वाला है। तो इसको हम जो है गैर शऊरी मन का नाम देते हैं कि अपने मन से निकल कर उससे आगे एक गैर शऊरी अनकॉन्शियस हमारा दुनिया है जहां से हमें मावरा ये तबीयत एक इदराक का, इल्हाम का, इशराक का जरिया है। हाँ, इसमें बातें बहुत ज्यादा हैं, सिर्फ यह है कि हर इंसान अगर नेक अमल करता है तो वो मावरा ये हवास व अक्ल, जिसे आप जमीर कहें या जो भी आप उसको नाम दें, वो आपको शाबाश देती है। अगर कोई गुनाह करे, जब तक जमीर मुर्दा नहीं हुआ, विजदान मुर्दा नहीं हुआ, तो उसका जमीर और उसका विजदान उसको उस गुनाह से रोकता है, उसकी तरफ जाने से उसे मना करता है। ये वही है, ये हैवानात में भी है, जिसे आप बातनी शऊर कहें या जो बात जो भी आप कहें। बाज लोग कहते हैं कि एक पुरेसरार ताकत है जो ये काम करती है, अब आप उसको पुरेसरार ताकत का नाम लें, जो भी नाम लें, हमारे लिए चीजें वाजह हैं, जिनका वर्ल्ड व्यू और कॉन्सेप्ट्स वाजह नहीं है पूरे कायनात की निस्बत, उनके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल है कि एक सेल है, वो सेल जब एम्ब्रियो बन जाता है और उसके बाद उसने तकसीम होना शुरू होता है, वैसी शुरू में वो स्टेम सेल जो है वो एक ही किस्म के सेल होते हैं, उसके बाद कुछ जो है वो दिल बनाना शुरू करते हैं, कुछ कान बनाना शुरू करते हैं, कुछ स्किन बनाना शुरू करते हैं, कुछ हड्डियां बनाना शुरू करते हैं। ये उस सेल्स को कौन कहता है कि तुमने क्या क्या बनाना है, ये उसको कौन कमांड दे रहा है, ये जो कमांड दे रहा है ये ना अक्ल है ना हवास है ना हमारी अपनी विल है, हमारे अपने इरादा, और उन सबसे पहले उनसे मावरा, उनसे माफोक ये सब चीजें हमारी बन रही होती हैं और इंतहाई अच्छी और खूबसूरत बन रही होती हैं। और फिर इस सेल्स को ये पता होता है कि ये जो बच्चा है इसको मामू की शक्ल में बनाना है या चचा की शक्ल में बनाना है, तो उसको ये भी पता होता है कि मामू की नाक का साइज क्या है, उसकी आंख का साइज क्या है। वो जब आंख का सेल्स आकर आंखों की सेल बन रहे होते हैं या चेहरे के सेल बन रहे हैं या होंठों के सेल बन रहे हैं, तो उसको पता होता है कि मैंने किसकी कॉपी करनी है, किस जैसा बनाना है, और उसकी आंख का साइज क्या है, उसकी नाक का साइज क्या है, ये सब चीजें उसको पता है। बस एक वही है और एक इल्हाम है, वही तजर्बे में नहीं आ सकता, ठीक। इल्हाम जो है वो शुऊर में होता है, और तहत इल्हाम तहत शुऊर में होता है, वही शुऊर में होती है, ठीक ना, शुऊर तहत शुऊर, कॉन्शियस और सब कॉन्शियस की बात कर रहा हूँ। जो वही लेते हैं वो कॉन्शियस माइंड से वही को ले रहे होते हैं, सब कॉन्शियस माइंड में नहीं होता, इल्हाम सब कॉन्शियस माइंड में होता है। इल्हाम जो है उसका मसदर जो है वो बातिनी होता है, यानी खारिजी नहीं होता, वही का मसदर खारिजी है, जिब्राइल है, और वो इल्हाम जो है कश्फ मानवी है, और इस बहस में हम इससे ज्यादा नहीं आते। उसके बाद ये जो शहद की मक्खियों की बहस भी बड़ी लंबी चौड़ी बहस है, तफसीर अल कौसर में भी लिखी हुई है, वैसे भी आप सर्च कर रहे हैं तो इस पर आपको अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज भी मिल जाएंगी, सब कुछ मिलेगा, और वो तमाम चीजें आज तो आसान हो गई हैं, इस सब
रिसर्च के बाद, लेकिन उस वक्त जब खुदा कह रहा है कि यहाँ एक निजाम मौजूद है शहद की मक्खियों में और उनको कहा हुआ है कि वो ये खाएं और फसलों की सुबुलो रब्बी की जुलुला, और जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए राहें तस्खीर की हैं उन राहों पर चलती जा, और इनके लिए पूरा निजाम है, एक मलिका है, फिर इनके आगे सिपाही हैं, जाने वाले और हैं, आने वाले और हैं, इनके आपस में कम्युनिकेशन का एक निजाम है, और एक इसको आप तफसील अल-कौसर में पढ़ लीजिए, और यहाँ हम आपका वक्त नहीं लेते, या थोड़ा सा आप और रिसर्च कर लीजिए, फी ही शिफा उन लिन्नास, इसमें लोगों के लिए शिफा है, और ये शिफा जो है दो किस्म की है, एक बदन की शिफा, अगर आप इस शहद को खाएंगे आपकी बदन की शिफा है, और इन नफी साली के लायतन लिकौम यतफक्करून, इस पे सोचो, ये ज्यादा बड़ी शिफा है, तुम्हारी रूही शिफा है, अगर तुम इसके बारे में सोचो तो ये सारा जो है ये इत्तेफाकन नहीं हुआ है, ये किसी ने कहा है, किसी ने डिजाइन किया है, और जिस जात ने डिजाइन किया है वो जात तुमसे कह रही है, और उस वक्त कह रही है जब ये इल्म, इंसान का इल्म इस हद तक नहीं पहुंचा था कि उसे पता हो कि शहद की मक्खी में क्या दकाइक हैं, क्या हकाइक हैं, उनके लिए क्या प्रोग्राम है, क्या डिजाइन है, ये सब खुदा हमारे सामने इसे पेश कर रहा है ताकि हम इसमें सोचें, इसके बारे में फिक्र करें और खुदा तक पहुंचे, खुद हम इंसान बन जाएं। आज के लिए इतना काफी है, अगर कोई सवाल है तो शायद आपको थोड़ा ऊंचा बोलना पड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकात। जी किबला, मेरा सवाल है आयत नंबर 60 जो है, सॉरी 64 से रिलेटेड है कि किताब रहमत है और हदायत है। हदायत तो इस सेंस में कि प्रैक्टिकल गाइडलाइन देती है, एक किताब रहमत कैसे हो सकती है? इसमें जरा मैं उलझ गई थी, प्लीज सर सुलझाइए। थैंक यू। अच्छा, एक तो हम पता नहीं आज हमारा आखिरी लेक्चर है रमजान का या कल आखिरी है, ये तो हमें आपकी इंतजामिया बताएगी, और वो जैसा कहेंगे वैसा हम हाजिर हैं, और हम अभी यहाँ याद आने पर मैं आप तमाम अहबाब का जो इस दर्स में शरीक रहे हैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, और आपके इन अच्छे सवालों का भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि इसी टॉपिक से रिलेटेड सवाल और इंतहाई अहम सवाल आपने उठाए, अगरचे मैं वक्त की कमी और अपने इल्म की कमी की वजह से उतना अच्छा जवाब नहीं दे सका, और लेकिन सिर्फ इतना शायद कर सका हूँ कि कुरान के उलूम की तरफ रहनुमाई हो कि हम ये ऐसा इल्म है जिसे वाकई हासिल करना चाहिए, इसे हासिल करने में मजा आता है, इसे हासिल करने से दिल को करार मिलता है, सुकून मिलता है, हम सुकून और आराम की तलाश में कहीं और भटक रहे थे, असल सुकून और आराम यहाँ है, यहाँ से तलाश करने पर मिल सकता है। खुदा से दुआ है कि इतना हो गया हो, और ये भी खुदा के अपने लुत्फ करम से होगा, वह इल्ला हमारे पास कोई ऐसी चीज नहीं है। कुरान रहमत भी है और हिदायत भी है, खुद हिदायत ही रहमत है। सबसे पहले अगर हमें समझ में आ गया है कि कुरान हिदायत है तो फिर इससे बड़ी और क्या रहमत होगी हमारे लिए कि हमें हिदायत मिल जाए। और ये जो कुरान नुजूल किया, इन्ना अंजलना हो, ये भी रहमत खुदावंदी है कि कुरान को जो कि लोह महफूज में था वहां से नाजिल करके आसान करके अरबी करके हमारे दरमियान पहुंचाया, नाजिल किया, फिर महफूज रखा। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हम नाजिल भी हमने किया है, ये भी रहमत खुदा है। इसी के जरिए हिदायत दी है, ये भी रहमत खुदा है। इसको महफूज रखा तुम्हारे लिए, ये भी रहमत खुदा है। ऐसी जबान में लाए जो तुम्हारे लिए समझने के लिए आसान है, ये भी रहमत खुदा है। और उस जबान में हमें मुअल्लिम भी वो अदा किया जो खुद रहमतुल लिल आलमीन है, ये भी रहमत खुदा है। इस पर जितना बोलते जाएं आप बोलते चले जाएं, सारी रहमत खुदावंदी है। जी जज़ाकअल्लाह, थैंक यू। सर दूसरा क्वेश्चन भी मैं ही कर लूं, ये आयत नंबर 63 से रिलेटेड है कि अल्लाह ताला ने अपनी कसम खाई, इस पूरी सूरा में मैंने देखा दो दफा अल्लाह ताला ने अपनी कसम खाई, तो अपनी कसम ठीक है, बहुत सी चीजों की कसम खाई है अल्लाह ताला ने, जमाने की खाई है,
और दिन रात ही खाई है, लेकिन अपनी कसम भी खाई है, तो खुद सिंपल कह देना काफी था। ये कसम खाना क्यों इतना अहम होता है कि कसम खा के बात कही जाए? थैंक यू। जी जज़ाकुमुल्लाह। कसम खुदा ने यहाँ अपनी जात के लिए क्यों खाई और वहां किसी और से क्यों कसम खाई, ये बहुत मुश्किल है। अलबत्ता खुद जो उसका मजमून होता है आयत का, बाद में जो आ रही आयत वो डिफाइन करती है कि ये क्यों कसम खाई गई। वसल वाल आस्र, जब असर की कसम खाते हैं, जमाने की कसम है, तो फिर इंसान लफी खुसर, क्योंकि खुसरान जमाने से रिलेट करता है। यहाँ पर भी तल्लाही लकद अरसलना इला उम्मिन मिन कब्लिका, ये क्योंकि खुदा ने ही रसूल भेजे हैं। इस जो बात का मजमून है वो ये है कि मैंने रसूल भेजा है, और ये मैंने जो रसूल भेजा ये अहम है, और इसकी अहमियत के लिए खुदा अपनी कसम खा रहा है। और अब अपनी कसम खाने की वजह यह है कि ये मुशरिकीन खुदा को मानते थे, तौहीद के कायल थे, मखसूसन तौहीद दर खालिकियत के कायल थे, रिसालत को नहीं मानते थे। जब वो रिसालत को नहीं मान रहे हैं और तौहीद को मान रहे हैं, तो तौहीद जात तौहीद यानी खुद खुदा अपनी कसम खा के कह रहा है कि तुम मुझे तो मानते हो ना, मुझे खालिक मानते हो, मेरी कसम ये रसूल मेरा भेजा हुआ है, और सिर्फ ये नहीं भेजा है, इससे पहले भी भेजा है। क्योंकि इनका इश्काल ये था कि फरिश्ते क्यों नहीं भेजते, इंसान क्यों हो गया, और इंसान में भी यतीम है जो है अब्दुल्ला, क्यों बने हाशिम में गरीब और यतीम क्यों रसूल हो गया। इस पर इनको एतराज था, मुशरिकीन को। उस एतराज के जवाब में खुदा अपनी कसम उठाकर इनको कह रहा है कि लकद अरसलना फी इला उम्मिन मिन कब्लिका फज़य्यना लहुमुश शैतान। थैंक यू, जज़ाकअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। आयत नंबर 65 में जो है वो बयान हो रहे थे, और अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाया, फिर उससे जमीन को जिंदा किया, इसके मुर्दा होने के बाद सुनने वालों के लिए यकीन इसमें निशानी है। तो सर ये सुनने वालों को डिफाइन करें कि यहाँ पर सुनने वालों का में कौन है। हाँ, यहाँ पे सुनने वाले तो खैर अगर हम होना चाहें तो हम हो सकते हैं, जो इन आयात को सुने उनके लिए है निशानी, जो ना सुने उनके लिए नहीं है। यानी एक तो आपका एक सवाल यह है ना कि ये सुनने वाले कौन हैं, तो सुनने वाले वही हैं जो इन आयात को देखें, इस आयात को सुने और इससे सबक हासिल करें। ये सुनने वाले कौन हो गए? इससे खुदा करे इंशाअल्लाह आप तो यकीनन हैं हम भी इन लोगों में से हो जाएं जो इन आयात इलाही को सुनने वाली कौम के अफराद हैं। एक पहली बात यह होगी। दूसरा यह है कि यहाँ सुनना का है, वहां ताकुल का है, वहां तफक्कुर का है, तो इसमें क्या फर्क है? एक ये मसला है, सुनने वाले कौन है? वो तो वही हैं जो ताकुल करते हैं, वही हैं जो फिक्र करते हैं, वही हैं जो सुनते हैं, वही हैं जो ईमान लाते हैं, वही लोग हैं। ठीक, अच्छा, अब यहाँ पर ये सुनने से क्या ताल्लुक है जमीन के दोबारा जिंदा होने में? ये ना, इसमें थोड़ा सा वो है, और अभी इस पे मेरा मुतालिया नहीं है, मुझे नहीं पता बाकी मुफस्सिरीन ने इस पे क्या लिखा है, और मैंने खुद भी इस पे काम नहीं किया है। जब मैं अभी मुताला कर रहा था और इन चीजों को देख रहा था, मेरा था कि मैं इस पे काम करूं कि यहाँ क्यों फिक्र आया, यहाँ क्यों सिमा आया, सुनना आया, वहां क्यों ताकुल आया, और इस बात पर थोड़ा सा इन तमाम आयात को लेकर आदमी या तो पढ़े देखें बाकी मुफस्सिरीन ने क्या कहा है, या खुद बैठ के थोड़ा सा इस पे तफक्कुर करे, फिर चीज निकल सकती है। अभी कबल अज वक्त है कि मैं इनका फर्क आपको मोहकम अंदाज में बयान कर सकूं। मेरे जहन में अभी बहुत सी बातें हैं, लेकिन अभी सर मेरे मेरे जहन में ये पॉइंट आ रहा है कि जब ये आयात नाजल हुई तो इस वक्त इतनी निगाहें वहां नहीं थी, मतलब साइंस इतनी तरक्की नहीं कर सकती थी कि आप विजुलाइज कर सकते, चीजों को देख सकते। उस वक्त किससे कहानियां थी, सीना पसीना चीजें कन्वे होती थी, इसलिए चीजें सुनने से मैसेज कन्वे होता था। तो यहाँ सुनने से वो मुराद ली जा सकती है, उस वक्त सुन के लोग एक दूसरे से इम्प्रेस होते थे, वहां विजुलाइज नहीं होता था, यहाँ सामने नहीं आई थी साइंटिफिकली चीजें सामने आई नहीं थी। ये साइकिल जो वाटर साइकिल हाइड्रोजन साइकिल आज है ना, वो उस वक्त नहीं था। तो शायद इस वजह से इस तनाजुर में देखें तो ये सुनने वाला हो सकता है। हाँ, वही इसी उसी जमाने में सुनने के लिए भी यहाँ कहा जा रहा है। अगर हम सिर्फ अगर उस जमाने से कर देना समाम आयत को, तो फिर वो ताकुल आ रहा है। ताकुल जो है वो उससे देखने से भी ज्यादा बात का मरहला है। देखने के बाद आप ताकुल करते हैं, ताकुल के बाद तफक्कुर आता है, वो उससे भी सख्त मरहला है। उन सब की तरफ दावत दी जा रही है, और हर आयत में मुख्तलिफ दावत दी जा रही है।
फिर ये जो है कि जमीन आसमान से पानी नाजिल किया और उस जमीन को जिंदा किया, ये उन अरबों के लिए जहां पे पानी बहुत कम था और कहत साली उनका हर तीसरे चौथे साल कहत साली उनके लिए मुश्किल थी और सहारा उनके बिल्कुल ही बेजान हो जाया करते थे, कभी बारिश होती थी उनके लिए तो यह हर रोज का मुशाहिदा था। इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूँ कि चीजें काफी हैं, मेरे जहन में बहुत सी चीजें हैं, लेकिन क्योंकि अभी मैंने उसको पुख्ता नहीं किया और उसके सारे जवानों को बैठ के सोचा नहीं, बैठ के लिखा नहीं, बैठ के पढ़ा नहीं, इसलिए अर्ज नहीं कर रहा। साहब किताबें मेरे पास पहुंच गई हैं तफसीर अल कौसर की, बहुत बहुत शुक्रिया, और बस अब आप दुआ की जगह हम इससे खूब इस्तेफादा करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, खुदा आप को तौफीक दे कि आप तफसीर अल कौसर से भी इस्तेफादा करें और हौज कौसर से भी इस्तेफादा करें, साकी कौसर के हाथों से जाम कौसर भी इंशाल्लाह खुदा आपको और हम सबको नसीब फरमाए। अगर अगर कल रोजा है तो फिर इंशाल्लाह सेम टाइम पे हमारी क्लास होगी, और इंशाल्लाह जो रमजान की बात की जो क्लासेस होगी वो आप लोग को अपडेट कर दिया जाएगा। आगा के फेसबुक पेज को सब्सक्राइब करते तो वहां पे आ जाएगा अपडेट, और लेडीज के लिए जो व्हाट्सएप ग्रुप है उस पर भी पोस्ट किया जाएगा। थैंक यू, जजाकुमुल्लाह, आपने बहुत जहमत की इस पूरे महीने, खुदा आपको जजाए खैर दे, आपकी तौफीकात में इजाफा करे, और मुझे खुद एहसास है कि मखसूसन दावत और इफ्तार के बाद दर्स पर पहुंचना, जबकि मुझे तो सिर्फ खाना होता है उसके अलावा कोई काम नहीं होता, इतना मुश्किल था, तो आप लोगों के लिए एक इंतहाई अहम था और मुश्किल था, लेकिन आपने इस दर्स को कुरान को अहमियत दी। खुदा आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आपकी इबादत और ताअत को अपने बारगाह में कबूलो मंजूर फरमाए। इलाही आमीन, جزاكم الله خدا حافظ.